जा जल्दी से कोल्ड ड्रिंक लेके आना। कोल्ड ड्रिंक? मेरे को फ्रिज का पानी पीने से मना कर दिया और खुद कोल्ड ड्रिंक पियोगी? अरे गधे, मैं अपने लिए नहीं मंगा रही हूँ, तो तेरे मामा आ रहे हैं। ये साला मामा है या सामान की EMI महीने की स्टार्टिंग में टाइम से पहुंच जाते हैं। क्या? कुछ नहीं, 20 रुपए और दो, नहीं तो सस्ती कोल्ड ड्रिंक आप मंगाओगे और गाली पापा को पड़ेगी। अरे यार, ये मामा हर 2 दिन में आ जाते हैं, ऊपर से बढ़ती हुई गर्मी। पहचाना मुझे? कैसे हो भांजे? और सब ठीक है ना? हाँ, खुशबू। क्या हुआ भांजे? अरे बेटा, तू उठ गया। बोला था ना तेरे को फ्रिज का सामान मत खाना। ले, हो गया ना कमजोर। अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। रुक, मैं गर्म पानी ले आती हूँ। मामा, आप बातें तो बड़ी बड़ी पाते हो और उसकी स्मेल आपके शरीर से आती है। अरे सॉरी भांजे, वो तुम्हारी मामी ने कपड़े नहीं धोए थे कुछ महीनों से। और आपने कितने दिनों से नहीं नहाया? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सेम कुछ महीनों से। कौन है रे? क्या हुआ दीदी? तेरे जीजा को देख। तू है कौन तू? ये क्या चीज हो? पापा, बेटा वो गर्मी के लिए कूलर बनाते बनाते मैं ही गर्म हो गया। बोला था ना फ्रिज का पानी मत पियो। लो, लग गया ना करंट। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है।